एक बार फिर से कला मंथन और बसप का शुक्रिया कि उन्होंने मुझे इस सेशन के लिए बुलाया जो इतना इंस्पायरिंग था कि मैं आज सोचने लगी कि खुदा ने मुझे कितनी ही शिद्दतों और कितनी ही ब्लेसिंग से नवाजा है. बिकॉज जो पेन आज यहाँ इस रूम में था, शायद हम उसकी गहराई बयां नहीं कर सकते. और चूंकि कला मंथन ने एक स्टेप लिया है, एक कदम बढ़ाने का, एक कदम आगे, सो ये जो मेरी पोइट्री है वो डेडिकेशन है टू ऑल दी वॉरियर्स इन दिस रूम सो दैट दे कैन टेक अहेड एक कदम आगे अपनी जिंदगी में. सो आई स्टार्ट विद इट. ओके, दो पोएम्स हैं, छोटी छोटी तो नहीं कहूंगी, एक बड़ी है एक छोटी है, लेकिन दोनों इंटरलिंक्ड हैं. सो एक कदम आगे. जब जब हमने चाहा कुछ नया करना, जब जब हमने चाहा कुछ नया करना, एक कदम आगे बढ़ना, तब तक कितनी ही आवाज़ों ने हमें आवाज़ दी, तब तक कितनी ही आवाज़ों ने हमें आवाज़ दी, हमें रोकने की, हमें थामने की, हमारी ख्वाहिशों को मंजिल तक ना पहुंचाने की, हमारी सीमाओं को याद दिलाने की. किसी ने गुस्से का सहारा लिया तो किसी ने अपने रिश्ते का, किसी ने हमें हमारी कमियां याद दिलाई तो किसी ने हमें आगे बढ़ने ही न दिया, किसी ने कहा तुम लड़की हो तो किसी ने कहा इतने बड़े ख्वाब मत देखो, किसी ने कहा तुम बदसूरत हो तो किसी ने कहा तुम छोटी हो तो किसी ने कहा तुम काली हो. कहते ही रहे और कहते जाएंगे. तो जब जब दिल ने एक कदम आगे बढ़ना चाहा तो दिल भी घबराया, क्योंकि दिल घबराता भी कैसे ना, क्योंकि खुद से ज़्यादा तो हमने अपनी कमियों को ढूंढना और उनको अपनी ढाल बनाकर चलना सीखा. खुद से ज़्यादा हमने अपनी कमियों को ढूंढना और उनको अपनी ढाल बना के चलना सीखा. तो आखिर फिर कैसे एक कदम आगे बढ़ना सीखा हमने. सो मेरे मुताबिक, शुक्रिया अपनी किस्मत का करूँ या अपने इम्तिहानों का, शुक्रिया अपनी किस्मत का करूं या अपने इम्तिहानों का, अपनी शिद्दत का करूं या फिर दूर बनाए उस मंजिल का, अपने ख्वाबों का करूं या अपने हुनर का, बार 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 आघात होते उस स्वाभिमान का. अपनी दबी सी आवाज का या फिर अपने गहरे जज्बात का, अपने दर्द का या फिर अपनी खामोशी का, या फिर उस लम्हे का जिसने हमें हमसे ही छीन लिया, हमारी अनसुनी सिसकियों का, अनकही कहानियों का, बार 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 हर बार कुचली जाने वाली आकांक्षाओं का. क्योंकि शायद इनसे ही तो एक कदम आगे बढ़ना सीखा हमने, खुद पे यकीन करना सीख लिया हमने, खुद पे यकीन करना सीख लिया हमने. आगे भी है. आवाज तो आज भी आती है पीछे से, और जिंदगी के हर मोड़ पे आएगी. फैसला आपका है कि आप करना क्या चाहते हैं. आप अपनी ख्वाहिशों की, अपनी जिद की, अपने सपनों की सुनना चाहते हैं, या फिर उस शोर की जो आपको आपसे ही मिलने नहीं देना चाहता. आपके हर बढ़ते कदम को जाने कितनी ही खोखली बेड़ियों में कैद कर आपको रोकना चाहता है और रोकता रहेगा. सो ये थी मेरी पहली कविता. जो दूसरी कविता है वो इससे इंटरलिंक्ड इसलिए है बिकॉज दूसरी कविता में एक सार है कि कदम तो आगे बढ़ाना है लेकिन कैसे. सो उसके लिए जो दूसरी कविता है, दैट इज जरूरी है पहला कदम.
आगे हर कदम बढ़ाने के लिए सबसे ज़रूरी है वो पहला कदम। तो देखते हैं कि क्या है वो पहला कदम हर सिचुएशन के। जब चाहो खुद को ढूंढना दुनिया की इस भीड़ में, जब चाहो खुद को ढूंढना दुनिया की इस भीड़ में, खुद से लड़ना है उसका पहला कदम। जब बनानी हो अपनी कोई पहचान, जब बनानी हो अपनी कोई पहचान, तो दुनिया से लड़ना है उसका पहला कदम। जब करना हो अपना गम कम, जब करना हो अपना गम कम, तो उसी दर्द को जीना है उसका पहला कदम। अपनानी हो जो कोई खुशी, अपनानी हो जो कोई खुशी, उसका पता ढूंढना है पहला कदम। जब ये दिल चाहे किसी का दर्द बांटना, जब ये दिल चाहे किसी का दर्द बांटना, इस दिल को समझाना है उसका पहला कदम। जब चाहो किसी को अपना बनाना, जब चाहो किसी को अपना बनाना, तो उसे समझना होगा पहला कदम। जब बारी आए किसी को समझाने की, जब बारी आए किसी को समझाने की, तो उसे सुनना होगा तुम्हारा पहला कदम, तो उसे सुनना होगा तुम्हारा पहला कदम। और जब चाहो ये ज़िंदगी जीना हर सवाल भूलकर, जब चाहो ये ज़िंदगी जीना हर सवाल भूलकर और जवाब ढूंढकर, बस उसे जीते रहना है उसका हर कदम, हर कदम, हर कदम।